तो भाई एक ट्रक वाले से पीछे पेट्रोल पंप पे बात हुई थी और उसने मेरे को एक सही बात बोली, बट मेरे को हंसी आई थी इस बात पे कि उसने कहा हमारा ट्रक 35 लाख रुपए का है और हम जब डीजल डलवाते हैं तो 10-20 हजार रुपए का डलवाते हैं और पेट्रोल पंप वाला हमें कहता है नीचे उतर के आ और ढक्कन खोल, ठीक है। और वहीं एक पुरानी कार लेके, अगर 10 साल पुरानी कार भी है कोई लेके जाता है तो वो उसका ढक्कन भी खोलेगा और सर सर करके बात करेगा, और चाहे वो तेल 500 रुपए का डलवाए। तो ये चीज़ भाई ट्रक वालों के साथ डिफरेंस क्यों आ रहा है, इस चीज़ का ध्यान रखना।